मेरा नाम पारितोष है और मैं जमशेदपुर झारखंड से हूँ। कुछ दिनों पहले की बात है। मुझे हल्का सर्दी और खांसी वगैरह हुआ था। तो जनरली ये हमेशा हो जाता था, पर लेकिन इस बार क्या हुआ कि ये 7 से 8 दिन हो गए, लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा था। जनरली 4 से 5 दिन में ठीक हो जाता था। तो उसके बाद मुझे समझ नहीं आया इतना दिन क्यों हो रहा, और मेरी तबीयत भी ख़राब होती जा रही थी। तो फिर मुझे एक मैसेज आया था व्हाट्सएप में कि आप डीआईपी डाइट से भी ठीक हो सकते हो। तो मैंने डीआईपी डाइट को फॉलो किया, जो कि विश्वरूप राय चौधरी जी जिसके बारे में बात करते हैं। और जैसा उन्होंने बोला था वैसा ही मैंने किया। और 3 दिन 3 दिन मैंने इस डाइट को फॉलो किया। और फिर उसके बाद जो है कि मेरी जो तबीयत थी उसमें सुधार होने लगी। और उसके बाद बिल्कुल मैं सही हो गया। तो अगर आप लोग किसी लोग को भी अगर इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो आप ज़रूर डीआईपी डाइट फॉलो कर सकते हैं और देख सकते हैं। थैंक यू। अगर आपको मेरे बताए हुए डीआईपी डाइट, नाइस प्रोटोकॉल या पोस्चरल मेडिसिन से कभी कोई लाभ मिला है और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप अपना एक वीडियो टेस्टिमोनियल मुझे व्हाट्सएप कीजिए 9871186229 पर। धन्यवाद।